हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और अभी मैं सुबह-सुबह में अपना चाय नाश्ता वगैरह तो सब हो चुका था मेरा और मैं बेडरूम समेट रही थी और साथ ही साथ में मैंने मशीन में कपड़े धोने के लिए भी डाल दी हूँ और बेडरूम की भी सफाई कर ली हूँ और सारा काम मैं मतलब कर लूँगी। और आज मैं आपके साथ हमारा लंच। और अभी सारा काम ख़त्म करके मैं आ गई हूँ किचन में। और जिस सब्ज़ी के लिए मैं आपको बोल रही थी वो भरवा भिंडी तो नहीं है वैसे, पर टेस्ट उसी की तरह आएगा। तो ये कुछ चवाने का मिक्सचर पड़ा था नमकीन वाला, तो उसे मैंने पीस लिया और कुछ गाठिया पड़े थे तो उसे भी मैंने पीस के रख लिया है। और मैं कुकर में दाल चावल साथ में ही चढ़ा देती हूँ, तो वो पीसा मैंने तब तक में मेरे दाल चावल भी बन के रेडी हो गए थे। और ऐसा करने से फटाफट दाल और चावल तो साथ में ही बन जाते हैं, फिर मुझे रोटी सब्जी ही बनानी पड़ती है। इसीलिए अभी मैं चावल को ढक के साइड में रख दूंगी और दाल का मसाला रेडी कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने दाल को ब्लेंड कर लिया है ब्लेंडर से। और फिर मैं उसमें हल्दी, मिर्ची मतलब मिर्ची पाउडर, टमाटर, कड़ी पत्ता, और ये मिर्ची मैंने बड़ी बड़ी काट दी थी क्योंकि वो हार्दी को साइड में निकाल के मुझे देना पड़ता है इसीलिए। और अदरक भी डाला है। और हम लोग शक्कर डालते हैं क्योंकि हम गुजराती है, तो दाल में हम लोग शक्कर भी डालेंगे। तो शक्कर, नींबू और नमक ये सब डालने के बाद मैंने दाल को उबलने के लिए छोड़ दिया था। और ये मेरी दाल उबल रही है और अच्छे से उबल जाने के बाद अब मैं इसमें तड़का लगाऊंगी। जो कि मैंने साइड में तड़का पैन रखा था उसमें मैं राई, जीरा और हींग डाल के दाल का तड़का लगा दूंगी और थोड़ी देर के लिए और उबलने दूंगी। और दाल उबल जाने के बाद उसमें धनिया पत्ता बाद में डालूंगी। और यहाँ पे मैंने भिंडी के लिए भी तेल रख दिया था, तो फिर जीरा और हींग और हल्दी डाल के मैंने भिंडी और आलू की चिप्स भी थोड़ी सी डाली थी क्योंकि हार्दी को पसंद है, इसीलिए। आप अगर नहीं डालना चाहते तो सिर्फ भिंडी भी बना सकते हो। तो अभी स्टार्टिंग में मैं नमक नहीं डालती हूँ और भिंडी को ढक के मैंने अच्छे से पका ली हूँ। और अब मैं नमक डालूंगी क्योंकि जब भिंडी की चिकनाई चली जाती है उसके बाद ही उसमें नमक डालते हैं। और फिर मैं उसमें टमाटर डाल दूंगी और फिर थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ दूंगी। और ये लहसुन की पेस्ट है जो कि मैं घर पे ही बनाती हूँ, उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मैं बना के फ्रीज में रख ही देती हूँ तो फिर किसी भी सब्जी में डालने के काम आ जाती है। और पूरी तरह से भिंडी और आलू पकने के बाद ही मैं उसमें सारे मसाले करूँगी ताकि मसाले जल ना जाए, इसीलिए उसमें मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर मैंने बाद में डाला था। ये मेरा हाथ थोड़ा सा कढ़ाई को लग गया तो मसाला थोड़ा सा नीचे गिर गया। और ये वही मिक्सचर है जो मैंने अभी बनाया था, वो मिक्सचर और गाठिया का, और उसमें थोड़ी सी मूंगफली का चूरा भी डाल दिया है। और ये मेरी भिंडी बन के रेडी है। आप ट्राई करके देखना, बहुत ही टेस्टी लगेगी, बिल्कुल भरवा भिंडी की तरह लगती है। और जो मिक्सचर में जो मतलब अभी मॉर्निंग नहीं है, अभी दोपहर के 11:30 बजने को आए और मेरा सारा मॉर्निंग का काम भी खत्म हो गया है और मैंने लंच भी बना लिया है। और मैंने आज आपके साथ अपनी गुजराती भरवा भिंडी की रेसिपी शेयर की है। मतलब वो भरवा भिंडी तो नहीं है, पर आप ऐसे ही भरवा भिंडी जैसा ही उसमें टेस्ट आएगा अगर आप बना के ट्राई करोगे तो। पर एक बात भी मैं आपसे और शेयर करना चाह रही थी कि
वीडियो देखा जिसमें कोरोना पॉजिटिव को एम्बुलेंस में लेके जा रहे थे, तो सारे लोग उसकी वीडियोस बना रहे थे और सोशल साइट्स पे अपलोड कर रहे थे। तो ये क्या है, ऐसा तो हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप कर सकते हो तो कुछ ऐसा करो कि उनके लिए मतलब प्रे करो कि वो जल्दी से ठीक होकर वापस आ जाए, या तो फिर उनके परिवार में से और कोई कोरोना पॉजिटिव ना निकले। ऐसा कुछ करो ना, अगर आप उनकी कोई हेल्प कर सकते हो तो वो करो, कि उनको फ़ोन पे पूछ लो कि उनके परिवार को किसी, क्योंकि उनके जाने के बाद तो उनके परिवार को भी क्वारंटाइन कर दिया जाता है, होम क्वारंटाइन। तो फिर आप उनको पूछो कि अगर उन्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप उनको ला के दे सकते हो तो वो करो। ये क्या है वीडियोस बना बना के डालना, और ये तो किसी की लाइफ में मतलब किसी की प्राइवेट लाइफ में इंटरफेयर करना हुआ ना, चाहे वो फिर कोई लेडीज़ हो, जेंट्स हो, बच्चा हो, सभी के लोग वीडियोस बना बना के डालते ही रहते हैं। ये मतलब बंद कर देना चाहिए, मुझे अपने अपने हिसाब से ये गलत लगता है। तो फिर तो जैसे आप लोगों की सोच, उसमें तो हम क्या कर सकते हैं। और फिर अभी मैं आपको शाम को मिलूँगी, क्योंकि शाम को मैं अपनी वॉशिंग मशीन, मेरे पास सेमी वॉशिंग मशीन है, तो उसकी मैं डीप क्लीनिंग करने के लिए सोच रही हूँ, तो उसकी टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फिर अभी मैं मिलती हूँ आपको शाम को। तो फिर मैंने आप लोगों को जैसा कि बताया था कि शाम को मैं आपको सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन क्लीन करने का तरीका दिखाऊंगी। ये देखिए मेरी मशीन, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ही हार्ड वाटर आता है, तो इसीलिए उसके स्टेन्स बन गए हैं और कुछ कुछ कपड़ों के रंग भी निकलते रहते हैं, तो उसके भी स्टेन्स आ जाते हैं। तो ये मैं आपको क्लीन करना दिखाऊंगी। ये देखिए मेरी पहले कैसी थी वॉशिंग मशीन, सारी जगहों पर दाग धब्बे लगे थे। ये सारे पानी के दाग हैं और डिटर्जेंट के दाग हैं, और ये सिर्फ 2 ही चीज़ों से बिल्कुल ही आसानी से निकल जाएँगे। ये मैंने लिया है हार्पिक, और ये स्टील का जो स्क्रबर आता है वो है। और आप एक बात का बिल्कुल ही ध्यान रखें, ये मैं हार्पिक पूरे मशीन पे लगा रही हूँ सब जगहों पर, कि आप इसे करने से पहले ग्लव्स पहन लें, या तो आपको किसी भी तरह की एलर्जी है तो ये आप ऐसे ही मत कीजिएगा। मैं तो ऐसा करती